हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल टाइम टू टैक पे। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक एप्लीकेशन का बहुत ही ज़बरदस्त रिव्यू लेकर के आया हूं, तो वीडियो में बने रहिए मेरे साथ। ये कौन सी एप्लीकेशन है और इस ऐसा क्या खास है इस एप्लीकेशन में। दोस्तों जब भी हमें हमारा दोस्त या हमारी गर्लफ्रेंड हमें कॉल करता है तो हमने जो भी रिंग लगाई होती है सिर्फ वही रिंग बजती है, या हमने कोई रिंगटोन लगाया होता है गाने वाला तो सिर्फ वही बजता है। अगर दोस्तों आप अपने नाम की रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए शुरू से लेकर के अंत तक, और आप अपने नाम की रिंगटोन सिर्फ 1 मिनट में बना सकते हैं इस एप्लीकेशन के थ्रू। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। आपको प्ले स्टोर पे बहुत सारे एप्लीकेशन मिल जाएंगे, लेकिन ये एप्लीकेशन उन सबसे बहुत ही बेटर है। आप सिर्फ मिनटों में अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बहुत ही छोटा सा काम करना है, या जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं या पहली बार मेरे वीडियोस को देख रहे हैं, दोस्तों सबसे पहले तो आप कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, ताकि अगली बार से मैं जो जो नई नई वीडियो पोस्ट करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जाए। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को एक और छोटा सा काम करना होता है। दोस्तों आप लोगों को कमेंट लिखना है। कमेंट में दोस्तों आप लोगों को लिखना है रिंगटोन और मेरे को सेंड कर देना। दोस्तों कमेंट जो होता है फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, इसको कोई भी पैसे आपसे यूट्यूब नहीं चार्ज करता, ना ही हम चार्ज करते हैं। तो कमेंट करने में हिचकिएगा मत, जितना हो सके आप कमेंट करिए, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो, कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों दिखाता हूँ कि कैसे आप सिर्फ 1 मिनट में अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम है माई रिंगटोन। ये मैंने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया हुआ है, बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। आप भी इस एप्लीकेशन को यूज़ करिए दोस्तों। उसके बाद मेरे को कह रहा है कंटिन्यू, मैंने कर दिया है कंटिन्यू दोस्तों। उसके बाद ये जो जो मेरे से परमिशन ग्रांट करवाएगा दोस्तों, मैं सारी की सारी परमिशन इसको अलाउ कर दूंगा, अदरवाइज ये एप्लीकेशन रन नहीं करेगा। इसलिए मेरे को सारी की सारी परमिशन ग्रांट करनी है। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है माय नेम रिंगटोन मेकर आ चुका है दोस्तों। ये ऐड है, ये ऐड है एंड ये ऐड है, तो मैं स्टार्ट कर देता हूँ दोस्तों। उसके बाद देखिए एडवर्टाइज आ चुका है यहाँ पे। ये एडवर्टाइज मेरे को नहीं देखना है, मैं हटा देता हूँ दोस्तों। फिर से मैं खोल लेता हूँ माय नेम रिंगटोन को। इसको देखिए मैंने दोस्तों दोबारा से खोल लिया, क्योंकि मेरे को एडवर्टाइज नहीं देखना था। फ्री एप्लीकेशन है तो थोड़ा बहुत हमें एडवर्टाइज बेयर करना पड़ेगा दोस्तों। स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। क्रिएट न्यू रिंगटोन लिस्ट ऑडियो कटर, तो दोस्तों क्रिएट न्यू में कर लेंगे। अलाउ परमिशन मेरे से कह रहा है दोस्तों, तो मैं इसको अलाउ कर देता हूँ ताकि ये एप्लीकेशन प्रॉपर्ली बहुत अच्छी तरह से रन करे दोस्तों। उसके बाद है सेलेक्ट प्रीफिक्स। तो सेलेक्ट प्रीफिक्स में दोस्तों आप हेलो सेट कर सकते हैं, या जो भी आपको लग रहा है हे हाई, तो हाई कर लेता हूं मैं, तो आप हेलो भी कर सकते हैं। एंटर नेम आप दोस्तों कर सकते हैं। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, ये देखिए कुमार कुमार। तो मेरे को ये कुमार कुमार अच्छा लगता है, तो मैंने कुमार कुमार कर देती है। योर फोन इज़ रिंगिंग, तो जैसे ही किसी का भी कॉल आएगा तो यहाँ पे कुमार कुमार रिंगिंग का नाम आ जाएगा दोस्तों। अगर मैं प्ले करूँगा तो देखिए यहाँ पे प्ले भी हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए ये सब कुछ हो जाएगा। प्लीज़ पिकअप कॉल भी कर सकता हूँ मैं दोस्तों, कुमार कुमार। यहाँ से आप प्ले भी कर सकते हैं। इसको सेव करके यहाँ से देखिए ऐड लोडिंग हो रहा है, तो सेव हो चुका है दोस्तों। इस रिंगटोन को मैं लगा सकता हूँ। फिर उसके बाद जब भी मेरा दोस्त मुझे कॉल करेगा तो सिर्फ कुमार कुमार प्लीज़ पिकअप कॉल इस नाम से रिंगटोन बजेगी, तो बहुत ही अच्छी रिंगटोन लगेगी दोस्तों। सब चौंक जाएंगे मेरे आसपास के लोग और मेरे से पूछेंगे कि तुमने ये कैसे लगाया। तो आप भी इस एप्लीकेशन का यूज़ करिए, अपने दोस्तों को चौंका दीजिए। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में। टिल देन थैंक यू।